और अब गेंदबाजी के अंदर कुछ परिवर्तन किया जाता हुआ महेश को बुलाया गया है। महेश सबसे इंटरेस्टिंग कैरेक्टर कर्नाटका डगआउट में, और अब गेंदबाजी के मोर्चे पर हैं वो। दाढ़ी उनकी बहुत अजीबोगरीब तरीके की, और ऐसा भी हो सकता है कि शायद कोई रोल कर रहे हो उस वक्त किसी मूवी में, और इस तरह का उनका वेश हो उसमें। पहली गेंद पर जोरदार स्वागत 6 रन के साथ महेश का, और दिलों की धड़कनें अब तेज होने लगी हैं कर्नाटका डगआउट्स में। कहीं यहां पर भी वही कहानी ना दोहराई जाए जो कि आज के पहले मैच में चेन्नई के साथ हुई थी। Big blow on the very first delivery. Picked up the line so early and dispatched it to mid-wicket, boundary for a 6. Slower delivery by Mahesh. Now he understood the quicker you bowl, the quicker it goes from the bat. Who will win this match is a big question to be answered at the moment. It's even, if you can say, poised at the moment. 10 runs per over is Telugu Warriors' strike rate. And this one gone high, has it, there's a fielder underneath, and they picked up a wicket. Couldn't get the distance, but this is a big blow for the Warriors. तो महेश ने वो काम कर दिखाया जिसकी बहुत देर से दरकार थी। तेज को विदा किया, शॉर्ट गेंद फेंकी थी, और शायद एक रणनीति थी उनके पास, जाल में फंसा लिया तेज को। मौका था तेज के पास कि इस गेंद को दर्शक दीर्घा में पहुंचाते, लेकिन ऊंचाई जरूर हासिल की, मैक्सिमम डिस्टेंस कवर नहीं कर पाए। और फिर से एक बार खुशी की लहर दौड़ती हुई कर्नाटका बुलडोजर्स डगआउट में। काफी हद तक चीयर करने का मौका मिलता हुआ कर्नाटका के फैंस को। साई तेज विदा हुए 26 पर 88, 2 विकेट के नुकसान पर।